जी अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त मौजूद है जामा चौक पे और जामा अलीम की साइड पे। जिस तरह से आप लोग के इनमें कि बाबुल इस्लाम मस्जिद के अतराफ में काफ़ी टाइम से सीवरेज का मसला चल रहा था। आज अल्हम्दुलिल्लाह वाटर बोर्ड सीवरेज के ताबुल से आज यहाँ पे काम स्टार्ट हो चुका है। जो सीवरेज की लाइन बैठ गई थी उसका मरम्मती काम का आगाज हो चुका है। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ वाटर बोर्ड सीवरेज का, आफ्ताब चांडियो साहब का, अफगान रशीद, AC अनवर मेमन साहब का, जिनकी काविशों से कोशिशों से ये काम स्टार्ट हुआ। और एक दफ़ा फिर मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ मुराद बेग साहब का भी, जिनकी काविशों से और कोशिशों से ये काम स्टार्ट हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह उम्मीद है कि 1 से 2 दिन में ये काम कंप्लीट कर दिया जाएगा, ताकि मस्जिद के अंदर पे जो संगीन मसला नमाजियों को और अहले मोहल्ले वालों को पेश आ रहा था, इंशाअल्लाह उससे छुटकारा पाया जा सकेगा।